हेलो बच्चों, आज की स्टोरी देखने के लिए तैयार हो जाओ। देखते हैं आज की स्टोरी में क्या होने वाला है। बाय डुगू, हम स्कूल जा रहे हैं। दीदी के साथ स्कूल जाना है। दीदी के साथ। डुगू, तुम अभी छोटे हो, तुम बड़ी हो जाओगे ना तो तुम भी स्कूल जाया करना दीदी के साथ, ठीक है ना? डुगू, दीदी तो चली गई, अब चलो घर के अंदर बेटा। नहीं, खेलना है मुझे। डुगू, तुम तब तक यहाँ अपनी ट्रॉली में बैठ के घूमो, मैं कुछ काम खत्म कर लेती हूँ। गाड़ी, मेरी प्यारी गाड़ी। अले, ये क्या गिर गया है? ए चिड़िया का पंख, चिड़िया ची ची पंख मिला। ये चिड़िया का अंडा। मैं तो पेड़ हिलाऊंगा और इनको गिला लूंगा। ये गिरो जल्दी से। गिर गया। मम्मा, ये देखो, मुझे मिले चिड़िया के 2 अंडे। देखो मम्मा। मेरे बच्चों को कौन चुरा ले गया? यही तो थे मेरे दोनों अंडे। कब से इंतजार कर रही थी अपने अंडे फूटने का। उससे मेरे 2 प्यारे बच्चे आने वाले थे। बहुत दुखी हूँ कि मेरे अंडे किसी ने चुरा लिए। ये बहुत गलत किया मेरे साथ किसी ने। गुगू, ये तेरे हाथ में क्या है? कहाँ से लाया तू इन अंडों को? गार्डन से। गार्डन में मिले मुझे 2 अंडे। ये अंडे तुम्हें वापस उसी जगह रखने होंगे जहाँ से तुम लाए हो, क्योंकि इन अंडों से चिड़िया के बच्चे आएंगे बेटा। दूंगा नहीं दूंगा अंडे, ये तो मुझे मिले थे। चिड़िया बहुत परेशान हो रही होगी। चलो जल्दी गार्डन में आओ। मुझे कहाँ है चिड़िया का घोंसला जहाँ से तुमने ये अंडे उठाए थे? वो देखो, चिड़िया आई। मैं इन अंडों को उसी घोंसले में रख देती हूँ। लो चिड़िया रानी अपने अंडे, इन्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा। ये बिल्कुल सुरक्षित है, हमें माफ कर देना। गुग्गू, मैंने माफ कर दिया। आपने मेरे अंडे वापस किए, आपका शुक्रिया। मैं बहुत खुश हूँ, मेरे बच्चे मुझे वापस मिल गए हैं। अब चलो डुगू मेरे साथ, अब ऐसा कभी नहीं करोगे तुम। तो आज की स्टोरी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।